वजी दाखिला ने बुध के रोज़ राज्यसभा में बताया कि दफ़ा तीन सौ सत्तर के मनसूख होने और जम्मू कश्मीर रियासत को दो हिस्सों में तकसीम करने से ये मुल्क की मुकम्मल शमूलियत के साथ मरकजी बहर में शामिल हो गया है और इसके नतीजे में वहाँ आइन हिंद की सभी हक़ाइक व फ़रज़ लागू हो गए हैं और हिंदुस्तान के तमाम कवानीन के फ़ायदे वहाँ के बाशिंदों को मिलने लगा है इसी से जुड़े एक सवाल के जवाब में बताया गया कि वजारत ने आवाम की बेहतरी और सलामती के लिए कुछ चुनिंदा लोगों को नज़रबंद किया हुआ था वजीर दाखिला के मातहत जी के रेड्डी ने बताया कि एक सितम्बर दो हज़ार उन्नीस सेलहदगी पसंद पत्थरबाज दीगर कारकुनान समेत छः सौ तेरह अफराद को नज़रबंद किया गया था जिनमें से चार सौ अफराद को नजर षानी के बाद रिहा कर दिया गया है उन्होंने आगे बताया कि जम्मू कश्मीर हुकाम ने बताया कि अभी कोई भी अफराद नज़रबंद नहीं हैं मिनिस्टर ने निशानदेही कहते हुए बताया कि किसी कैसे ये कानूनी बदलाव समाजी एकतदी बेहतरी ले आया है जिससे तफरका बेजा कानून को ख़त्म किया गया और सभी को बराबरी दिया गया